मुझे बोल रहे मुझे आप कोई फेवर नहीं कर रहे हैं। ना मैंने जिंदगी में मांगा है, ना मैं आप मुझे फेवर कर रहे हैं। नहीं, नॉट एट ऑल सर, आपका राइट है, हम आपको एक्सक्यूज। मैंने ये टिकट खरीदी हुई है, ये मेरा टिकट है, ये पैसे दे के मैंने लिया है। आप मेरे पर कोई फेवर नहीं कर रहे हैं। कोई फेवर नहीं सर, ड्यूली अपोलोजाइज कर रहे हैं। 1 घंटे से ये तमाशा चल रहा है भाईजान। 1 घंटा हो गया, 1 घंटा मेरी सीट खरीदी नहीं, मेरी सीट। हाँ जी सर, हम सर आप यहाँ सर